संरक्षण संरक्षण आरक्षण इन तीन मुद्दों को तो लेकर जो हमारे भाई यहाँ बैठे तो हुए तो तो हैं वो सबको मैं डॉक्टर तो सर के ऊपर तो आज दोबारा बात करना चाहता हूँ आप एक बात ठीक से समझ लो हम यहाँ पे जो आए हैं हम दिल से आपको चाहते हैं हम कोई राजनीति करने नहीं आए और कांग्रेस का और अल्पसंख्याक का रिश्ता क्या रहा है ये सब पहली बातें आप लोग जानते हो मैं कुछ बातें खास करके आपको बताना चाहता हूँ मेरे पिताजी कैलाशवासी गुलाब राम पवार ये बड़गांव पारोले से दस साल एमएलए थे और उस वक्त ऑनरी मैजिस्ट्रेट अपॉइंट किए जाते थे तो हमारे बड़गांव में अयुब का पठान कथे एक थे आप जानते हो मागण्याचं द्वारेपत्र हे दिलेलं आहे मागण्या आणि त्याच्यात विविध शिक्षणाच्या आरक्षणाच्या आणि संरक्षणाच्या बाबतीत विविध दिलेल्या आहेत या सविस्तरपणे आम्ही त्यांना मांडलेल्या आहेत की कशाप्रकारे शिक्षणामध्ये आम्हाला आरक्षण मिळत नाही कशाप्रकारे माननीय उच्च न्यायालयाने आदेश देऊन सुद्धा आम्हाला या ठिकाणी रिझर्वेशन नाही आहे ज्याप्रमाणे सच्चर कमिशन असो रंगनाथ मिश्रा असो महमूद असो या सगळ्या समित्यांनी आम्हाला संरक्षण पाहिजे आरक्षण पाहिजे आम्ही मागासवर्गीय समाजापेक्षाही आमची आज या महाराष्ट्रात आणि पूर्ण भारत देशात परिस्थिती असतानासुद्धा आम्हाला या ठिकाणी आरक्षण दिलं जात नाही त्यामुळे ते सविस्तर आम्ही शासनाला परत मांडलेलो हो आहोत आणि आता आम्ही या ठिकाणी थांबणार नाही तर याचा लढा आम्ही आज शेवटपर्यंत लढू कारण की आज आम्हाला संपूर्ण राजकीय पक्षांचा या ठिकाणी पाठिंबा मिळालेला आहे आमच्या हिंदू बांधवांचा पाठिंबा मिळालेला आहे त्यामुळे आता निश्चितच आम्ही ही मशाल पुढे घेऊन जाऊ आणि निश्चितच आम्ही मुस्लिम समाजाला खास करून अल्पसंख्याक समाजाची मुस्लिम समाजाला न्याय मिळवण्यासाठी प्रयत्न करू धन्यवाद आज सबसे पहिले अल्ला का शुक्र अदा करता हु की अल्ला ने हमारे दिमाग मे जे डाली की हम एक अंतरराष्ट्रीय राष्ट्रीय हमारे अंतरराष्ट्रीय अल्पसंख्याक दिन को मनाने के लिए कोशिश करें और कल हुआ पुलिस परमिशन ली गई बाकायदा नाम से हमने वो सबको मैसेज दिया और आप आए आज इस चेयर पे बैठ के एक बड़ी खुशी की बात महसूस हो रही है कि राष्ट्रवादी भी है कांग्रेस भी है समाजवादी भी है एमआईएम भी है हमारे मुकुल मतलब सत्तारे साहब जो जनक्रांति में वो सभी पक्षों के यहाँ पर प्रतिनिधित्व करते हैं यानी हर पक्ष के क्षक यहाँ पर आए हुए हैं इनकी तीरी तमन्ना है कि अल्पसंख्यक का समाज मेन स्ट्रीम में आना चाहिए मेन प्रभाव में आना चाहिए और इसके लिए उनकी एक कोशिश थी मैं अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ और साथ ही उन सभी आए हुए आजादियों का भी शुक्रिया अदा करता हूँ कि छोटी सी दावत यह आए लब्बे का और इनसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि जिस तरह से आपने आज आके हमारे अल्पसंख्यक के लिए हमको दुआ सपोर्ट किया हम ये मशाल लेके पूरे साल चलने वाले हैं क्योंकि तो गवर्नमेंट और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ये पूरा निवेदन भी हमने लिखा है कि ये सरकार ने हमको किस तरह से रिजर्वेशन दिया था हमारे को किस तरह से आरक्षण किया था किस तरह से संरक्षण दिया, दिया था लेकिन आज की हुकूमत